हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 बहुत ही खूबसूरत अहादीस, प्लीज़ इसको ज़रूर सुन के जाइएगा और स्किप ना कीजिएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपनी नमाज में अपनी मौत को याद किया करो, क्योंकि जब आदमी अपनी नमाज में अपनी मौत को याद करता है ना, तो वो फिर बेहतर अंदाज में अपनी नमाज को अदा करता है। आपने इरशाद फरमाया, जब तुम नामुमकिन हालात में भी अल्लाह का दर नहीं छोड़ते ना, तो तब वो तुम्हें अपने मोजज़ात से नवाजता है, और कोई दिन ऐसा नहीं है जब मैंने रहमान को रहीम ना पाया हो। किसी ने पूछा, या रसूलल्लाह, इस्लाम का सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है? तो आपने इरशाद फरमाया, खाना खिलाना और मुसलमान को सलाम करना, हाँ तुम उसको जानते हो या फिर नहीं। सुभान अल्लाह। आपने इरशाद फरमाया, जो कोई मेरी हदीस को सुने और उसे वैसे ही आगे